चुन्नू डॉन। हाँ तो दोस्तों ये डिस्कवर गाड़ी है बजाज की और हम आए हुए हैं गाड़ी सुधराने के लिए। क्या है कि गाड़ी झटकी मार मार के चल रही थी रुक रुक कर। अब हमारे चुन्नूडा ने गाड़ी की कुछ सर्विसिंग करवा रहे हैं। लगाया तो बिटी को लगाना था ना, क्या बताओ। इतनी गाली। देखिए ये गाड़ी है ही। बड़वा बूढ़ा लग जा साइड में मुँह ना साइड से दिखाने दे। लेके देता बजाज जो उसके बाद सर्विस सर्विस